सोशल डिस्टेंसिंग प्लीज, लाइक जगह को अपने के लिए थोड़ा थोड़ा साइड कर ले इसमें। चलो छोड़ो, इस साइड पे आ जा। थोड़ी सी साइड का, थोड़ा उस तरफ चले जाओ। सुनो, Not me, but the gentleman over here, Mr. Anil Murarka, is the one who has provided the raincoats for this particular time and date. But I think definitely it is, I think COVID has taught us, हम सबको सिखाया है कि you know that we all need to help out. हम सबको मदद करने की ज़रूरत है. We are all here for the other person. और I think our humanity is being, you know, we're discovering our humanity again. And you know, जब हम मतलब हमारा घर साफ़ करते हैं तो suddenly सबको पता चल गया कि कितना काम जाता है उसमें साफ़ करने के लिए. तो then to clean the city is a much much bigger task. And these people have been going ahead and doing exactly that for throughout all this time. A lot of us in this pandemic have stayed at home. हम सब घर बैठे देख रहे हैं कि हमारी सिटी, हमारा देश, you know, क्या कर रहा है. But these people have been out there working day in and day out. And hats off to them. Despite everything they have gone, despite all this entire pandemic, they have gone out. They have cleaned the sewers. They have cleaned the streets. They have recently वो cyclone भी आया था जहाँ पे कितने पेड़ गिर गए थे हमारी city में. And I'm part of Juhu, so I know for a fact that the next day itself, that दूसरे दिन ही actually आपने इतना इतने पेड़ गिरे थे उस दिन, because I know, because I tried to go out and I couldn't. But the next day itself, the roads were clear. Yes, the trees were on the side, but the roads were clear and they were passable. So that in itself is very commendable to the BMC. And I really think that this is the time when people like them should be also given encouragement. हमको definitely उनकी तरफ मतलब एक शाबाशी देनी पड़ेगी, क्योंकि जो काम हम नहीं कर सकते, हम ये काम नहीं कर सकते, आम आदमी नहीं कर सकता है, तो जो काम आम आदमी नहीं कर सकता है वो ये लोग कर रहे हैं. तो definitely I think raincoat is the least that we can do for them. But hats off to all of them. I really thank them. And you know, when you were giving them, you were distributing the raincoats to them, you could see the smile on their face. How much smile it brings to you all also. Like, it's like this celebrity coming and giving them to. I think it's, what can I say? I'm very grateful that I'm a celebrity. I'm very grateful that I can bring a little bit of joy to them. एंड अगर उनकी हिम्मत थोड़ी सी बढ़ सकती है, क्योंकि मैं यहाँ पे हूँ और मैं उनके हाथ में एक रेनकोट दे रही हूँ, तो मुझे लगता है कि बहुत ये बहुत आम चीज़ है जो मैंने की है, लेकिन आई डेफिनेटली होप दैट इट हेल्प्स देम इन एनी विच वे. अभी थोड़े वक्त पहले जैसे आपने काउते का जिक्र किया, युद्ध और अजय सब दोनों आए थे, उन्होंने भी एक पेड़ लगाया. हु इंस्पायर्स मी अलॉट? यू नो, इट्स नॉट एनी वन पर्सन इन पर्टिकुलर, लेकिन अगर आप देखो तो आई थिंक the people who inspire me the most is the common man. I have seen so much kindness. Itne log khade ho gaye hain is covid time mein. Aur haan, I have to say ki ye pandemic ki wajah se, you know, kafi kuch bura bhi hua hai, lekin is pandemic ne humko ek cheez sikhayi hai ki ek achhai hai jo hamare neighbors mein hai,
जो हमारे रस्ते के लोगों में है. एवरीबडी हैज स्टूड अप. सबने कुछ ना कुछ अपने हाथों से शुरू किया है. समबडी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग फ्री फूड, समबडी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग मास्क, समबडी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग वेंटिलेटर्स. सबने मतलब मिलजुल के डिसाइड किया है कि हम एक साथ लड़ने वाले हैं. And they're not fighting for themselves. They're fighting for somebody else whom they don't know. So I think in a city like Bombay, जहाँ पे हम लोग रहते हैं, हम कभी ये सोचते नहीं कि हमारी गाड़ी में साइड वाली गाड़ी में कौन है, या हमारी बिल्डिंग में अगर हम रहते हैं तो हम ऑफन ये जानते नहीं कि हमारे नेबर्स का नाम क्या है या जो भी है. सो आई थिंक कहीं ना कहीं इस पैंडेमिक ने एक अच्छी चीज़ ज़रूर की है हमें, कि हमको अपनी खुद की और दूसरों की ह्यूमैनिटी ज़रूर दिखा दिया है. एंड आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर दैट. सोहेल भाई, मैं अक्सर ये बोलता आया हूँ, आज भी वही दो लाइन बोलूँगा. आवाम तक पहुँचने के लिए बॉलीवुड बहुत ज़रूरी है. आज एक अनिल मुरारका आवाम को कुछ बोलेगा तो शायद आवाम की बात समझ में कभी नहीं आएगी, बट वेन इट्स अ बॉलीवुड फेस इज टॉकिंग, इट मेक्स द एंटायर डिफरेंस. That's the impact what is matters a lot. विश्वास सर, वर्ड्स फॉर यू. या मैं तो सबसे पहले वही काजल मैडम को धन्यवाद देना चाहूँगा. BMC के तरफ से जो भी काम हुआ है वो काम को एक्नॉलेज पहली बार मैंने देखा हूँ कि काफ़ी लोग सामने से आके, सेलिब्रिटीज है, VIPs है और कॉमन सिटीजन्स भी है, जो सामने से हमको मैसेजेस करते हैं कि हम वहाँ पे अटके हुए थे, हमको ये मदद मिली, वो मदद मिली. मैं कहना चाहूँगा अजय सर ने भी सोशल कॉज के लिए शिवाजी पार्क में एक BMC के लिए पूरा कोविड सेंटर बनाया है. अक्षय सर ने KVS के लिए हमारे यहाँ पे डोनेशन दिया हुआ है. तो इन्होंने जो सेंसिटिविटी दिखाई है वो सेंसिटिविटी कोविड के माध्यम से हमारे पास इतना रिसोर्सेस मिल गए ताकि हमको काम करने में हमेशा मोटिवेशन मिल गया, और फाइट करने के लिए जो भी रिसोर्सेज थे वो सब हमारे इंटरनल हमारे एज एन ऑर्गेनाइजेशन से थे ही, बट सामने से जब मिल के आए तो एक संघ प्रवृत्ति, टीम वर्क जो होता है वो टीम हमको देखने को मिला कि सिटीजन्स भी हमारे साथ में है. तो ये सबसे बड़ा गेन समझूंगा मैं. और ये छोटा सा सोशल कॉज के लिए मैडम ने भी समय निकाला, अनिल जी ने डोनेशन किया, सानिया मैडम है, एंड द होल शो के जो मेन नोडल अनुषा मैडम है मेगा फाउंडेशन की तरफ से, तो उनका मैं सबका धन्यवाद देना चाहूँगा. आप सब लोगों का आपका भी धन्यवाद देना चाहूँगा. काजल जी, वन स्मॉल मैसेज, तू आम जनता के लिए क्या कहना चाहोगे? आई थिंक मेरा यही सेम मैसेज होगा. आई थिंक जो काम करने वाले होते हैं उनको समझ में आता है कि काम कितनी बड़ी चीज़ होती है. कोई काम छोटा नहीं होता, कोई काम बड़ा नहीं होता है, काम काम होता है. और आई थिंक ऐसे मतलब ऐसे टाइम पे पैंडेमिक में सचमुच पता चलता है कि किस चीज़ की कितनी ज़रूरत होती है. सो आई थिंक जैसे मैंने कहा, देयर इज़ नो मैसेज रियली. आई जस्ट थिंक दैट वी शुड डेफिनेटली अपलॉड दीज पीपल हु आर डूइंग थिंग्स दैट वी कैन डू फॉर अस.